हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल farm@चावला पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज कफ, कफ क्या होती है और कौन कौन सी दवाइयाँ हैं जो कफ को ठीक करने में हम यूज़ कर सकते हैं, चाहे ड्राई कफ हो या वेट कफ हो। तो कम्प्लीटली हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे व्हाट इज कफ एंड क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स विच आर यूज्ड फॉर ट्रीटमेंट ऑफ कफ। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा व्हाट इज कफ, कफ क्या होती है। कफ इज ए प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स, इट्स पर्पज बीइंग एक्सक्लूजन ऑफ रेस्पिरेटरी सेक्रेशंस और फॉरेन पार्टिकल्स फ्रॉम एयर पैसेज। ओके, ये है डेफिनेशन ऑफ कफ। अब है हम कौन कौन सी दवाइयाँ हैं जो यूज कर सकते हैं कफ को ठीक करने के लिए। तो इनकी जो क्लासिफिकेशन है, जो दवाइयाँ हैं कफ को ठीक करती हैं, इनकी बहुत ही वाइड है। तो सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन है वो है फेरेंजियल डिमोलुक्टेंट्स। इसके अंदर है लोजिन, कफ ड्रॉप्स, लिंकटस कंटेनिंग सिरप, ग्लिसरीन और लिकोराइस। तो ये है फेरेंजियल डिमोलुक्टेंट फर्स्ट क्लासिफिकेशन। अब है सेकंड एक्सपेक्टोरेंट, और हम बोल सकते हैं म्यूकोकाइनेटिक्स। अब जो एक्सपेक्टोरेंट है उसके अंदर है जो सब क्लासिफिकेशन, उसके अंदर है ब्रोंकाइल सक्रेशन इन्हांसर, जो ब्रोंकाइल सक्रेशन को इन्हांस कर देते हैं। इसके अंदर है सोडियम और पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, गुआफेंसिन और बाल्सम ऑफ टोलू, वसाका, अमोनियम क्लोराइड। अब है मुकोलाइटिक्स, इसके अंदर है ब्रोमोएक्जिन, एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइलसिस्टीन और कार्बोसिस्टीन। अब जो थर्ड क्लासिफिकेशन है इसके अंदर एंटी टिश्यू कफ सेंटर सिप्रेसेंट्स। इसके अंदर सबसे पहले ओपियोइड्स, ओपियोइड्स के अंदर है कोडीन, इथाइलमोर्फिन, फोल्कोडीन्स। उसके बाद है नॉन ओपियोइड्स, इसके अंदर है नोस्कार्पिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन और क्लोपेंडाइनोल। ओके, अब है एंटी हिस्टामिन, इसके अंदर क्लोफिनरामाइन, डाइफिनरामाइन, प्रोमेथाजिन। अब है पेरिफेरली एक्टिंग, उसके अंदर है पेनॉक्सोडाइजिन। ओके, अब है एडजुएंट एंटी टिश्यू, ये इसके अंदर जो सब क्लासिफिकेशन है ब्रोंकोडायलेटर, साल्बुटामोल, ट्रबुटालिन। ये है कंप्लीट क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स विच आर यूज्ड फॉर ट्रीटमेंट ऑफ कफ। अगेन मैं दोबारा से रिवाइज कर रहा हूँ। तो सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन है वो है फेरेंजियल डिमोलुक्टेंट्स। इसके अंदर है लोजेंस, कफ ड्रॉप्स, लिंकटस कंटेनिंग सिरप्स, ग्लिसरीन, लिकोराइस। सेकेंड क्लासिफिकेशन है एक्सपेक्टोरेंट और मुकोकाइनेटिक्स। इसके अंदर है ब्रोंकल सक्रेशन इनहेंसर, सोडियम और पोटेशियम पिकोसिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, गुआफेंसिन्स, बाल्सम ऑफ टोलू, वसाका, अमोनियम क्लोराइड। फिर है मुकोलाइटिक्स, इसके अंदर ब्रोमोएक्जिन, एम्ब्रोक्सोल, एस्टाइलसिस्टीन, कार्बोसिस्टीन्स। ओके, और उसके बाद है एंटी टिश्यूज के जो अंदर सब क्लासिफिकेशन है। एंटी टिश्यू को हम बोल सकते हैं कफ सेंटर सप्रेसेंट्स। ओपियोइड्स के अंदर कोडीन, इथाइल मॉर्फिन, फोल्कोडिन्स। बी कैटेगरी बी है जो सब क्लासिफिकेशन नॉन ओपियोइड्स, नोस्कार्पिन, डेक्स्ट्रोमेथोर्पेंस और एंटीहिस्टामिन्स के अंदर है क्लोफिनरामाइन, डाइफिनाइड्रामाइन, प्रोमेथाजिन। पेरिफेरली एक्टिंग के अंदर है परनोक्सिडाइजिन। जब एडजुएंट एंटी टिश्यू के अंदर ब्रोंकोडायलेटर्स, इसके अंदर है साल्बुटामोल, ट्रबुटालिन। ये है कंप्लीट क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स विच आर यूज फॉर ट्रीटमेंट ऑफ कप। थैंक यू दोस्तों, वीडियो अच्छे लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, जय फार्मेसी। थैंक यू।